बाहर का पाइपलाइन कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग अंदर का फिटिंग चालू करेंगे। ऊपर 3 ब्लॉक बनना है, उसके लिए अभी से हम लोग पाइप इंस्टॉल कर लिए हैं ताकि बाद में तोड़ फोड़ ना हो। ऊपर फ्लोर का कंप्लीट पाइपलाइन जुगाड़ और नीचे का कंप्लीट पाइपलाइन हो चुका है। इसमें हर जगह क्लीन टी दिए हैं ताकि भविष्य में साफ़ करने में कोई दिक्कत ना हो। धन्यवाद।